दुनिया को आज जिन अहम मसाइल का सामना है, मौसमियाती तब्दीली उनमें से एक है। पाकिस्तान अपने जोग्राफियाई महले वकू की वजह से गुज़िश्ता 20 सालों में मौसमियाती तब्दीलियों से सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वाले ममालिक में से एक है। Although we don't really understand what climate change means, most of us are aware of the extreme events, such as last year's floods. We're aware of heat waves, right, that affect a place like Karachi pretty much every year. In fact, 10 years ago in Karachi, we would have called this a heat wave. Right now, actually, we just think this is normal. That is climate change. When your yesterday's extreme becomes today's normal, for example, in terms of heat. In Islam, the Holy Quran says that man is God's noblest creation, to whom he has entrusted the stewardship of all that is on earth. Each generation must leave for its successors a wholesome and sustainable social and physical environment. Smiley Civic ek aalmi program hai jiske tehat puri duniya mein Shia Imami Ismaili Musalman apni sadiyon purani riwayat ke mutabik razakarana khidmat anjam dekar insaniyat ki khidmat aur aqeedah sakafat या जिन्स से मुतलिक तमाम पस मंज़र से बालातर होकर इन तमाम बिरादरियों के मयार ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए मुत्तहिद होती हैं जिन बिरादरियों के दरमियान वो रहते हैं। साल में एक ऐसा मौका आता है जब तमाम मुमालिक में जमात जो है वो एक्टिवली पार्टिसिपेट करती है सर्विस इवेंट्स में, जिसे ग्लोबल इस्माइली सिविक डे कहा जाता है। और यही इवेंट इस साल सितंबर 24 के को हो रहा है पूरी दुनिया में। इस्माइली सिविक के प्रोग्राम के अंदर एक मेजर थीम होती है जो हर कंट्री में अडॉप्ट की जाती है, और पाकिस्तान में जो हमने मेजर थीम अडॉप्ट की है वो है एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन। तो हमने पाकिस्तान में 2021 से इसी थीम पर लार्जली काम किया है। इसके अलावा हम हेल्थ केयर और दूसरे थीम्स पर भी साथ में काम करते हैं। One of the energizing forces that makes equality civil society possible, of course, is the readiness of its citizens to contribute their talents and energies to the social good. माहौलियाती और मौसमियाती तब्दीली एकेडियन की बुनियादी स्ट्रैटेजिक तरजीहात और क्रॉस कटिंग थीम्स में शामिल हैं। एकेडियन के तमाम एजेंसीज और इदारे पेरिस मुहाइदे के अहदाफ के मुताबिक ग्रीन हाउस गैसेस के अखराज को कम करने और 2030 तक नेट ज़ीरो कार्बन के हदफ को हासिल करने के लिए पुरअज़म हैं। It's also wonderful that Prince Rahim Aga Khan himself is personally really spearheading and leading this agenda. And that is really good news, because then you have some kind of a trickle down effect and a sense of leadership and aspiration to work towards. And it is also really wonderful as it brings the network together, all agencies and institutions of the network. Let's start with renewable energy. It's probably the thing that's most well understood. Actually, just in this building up here was the first solar panels we installed on this campus of Stadium Road of the Aga Khan University in Pakistan. We're now expanding that quite quite quickly. So we have solar panels in now 4 geographies. So that's here, that's in Kenya, that's in FMIC in Afghanistan, and in Uganda. Acadian agencies, digar qaumi aur bainul aqwami tanzeemon ke saath milkar Smiley Civic Pakistan shajarkari, safai और खून अतिया करने की मुहिम, आगाही प्रोग्राम्स और तवानाही के तहफ़ वगैरह जैसी सरगर्मियों का इनेकाद कर रही है। हम चाहेंगे कि इस प्रोग्राम की रीच जो है वो बढ़ाई जाए और इसका इम्पैक्ट में इजाफा हो, तो हम एक्सटर्नल इंस्टीट्यूशंस के साथ भी अपनी पार्टनरशिप्स डेवलप कर रहे हैं, जिसमें WWF का एक मायाना ऑर्गेनाइजेशन है जो इन्वायरमेंट पर काम करता है, उनके साथ काम करने जा रहे हैं। The second lesson is that giving can take many forms: funds, time, ideas, and professional skills. Everyone can and should be a donor, not just the wealthy. And all forms of giving should be encouraged and recognized. Volunteerism is critical and is obtaining, fortunately, greater and greater recognition and encouragement.
एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन के अंदर जो है वो हम कई एक्टिविटीज़ करा चुके हैं, जिसमें सबसे टॉप पर जो है वो हमारी ट्री प्लांटिंग है। हमने 3 मिलियन से ज़्यादा दरख्त जो हैं वो हमने प्लांट करवाए हैं हमारे फार्मर्स और कम्युनिटीज़ की मदद से, और ये पूरे पाकिस्तान में है, खुसूसी तौर पर गिलगित बल्तिस्तान और चित्राल में ये दरख्त लगाए गए हैं। एक और अहम संग मील जो स्माइली सिविक के एजाजात में शामिल किया गया वो क्लाइमेट चेंज एंड एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी मॉड्यूल है। ये मॉड्यूल AKU-IED और लम्स लर्निंग इंस्टीट्यूट के तआवुन से तैयार किया गया था। स्माइली सिविक ने अब तक तकरीबन 200 से ज़ायद मास्टर ट्रेनर्स ट्रेन किए हैं, जो अब इस मॉड्यूल्स को मुख्तलिफ इदारों, स्कूल्स, आरी सेंटर्स, यूथ कैंप्स में पढ़ा रहे हैं, ताकि मौसमियाती तब्दीली से मुतल्लिक आगाही और इसके हल में नौजवानों की शिरकत को यकीनी बनाया जा सके। मैं थैंक यू कहना चाहती हूँ हमारे काउंसिलात का, इदारा जात का, और खुसूसी तौर पर हमारे बॉय स्काउट्स और गर्ल्स गाइड्स का, जिन्होंने हर प्रोग्राम में तकरीबन हमारे साथ दिया है और आगे चले हैं। मगर अब टाइम आ गया है कि इनके साथ साथ दूसरे लोग भी इसमें शरीक हों, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा उस पर काम कर सकें। हमें अपने आमाल की जिम्मेदारी लेने की ज़रूरत है, ताकि हम एक ज़्यादा पायदार और सरसब्ज व शादाब माहौल की तामीर करने में अपना अहम किरदार अदा कर सकें। 24 सितंबर 2023 को ग्लोबल स्माइली सिविक डे मनाया जा रहा है। आइए हम माहौलियात के तहफ्फुज के लिए सरगर्मियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने का अहद करें, और इस बात को यकीनी बनाएं कि हम में से हर एक फ़र्द मौसमियाती तब्दीली के असरात को कम करने में अपना अहम किरदार अदा करेगा।